हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग मी। जो इस वीडियो को देख रहे हैं, थैंक यू सो मच फॉर दैट एंड थैंक यू सो मच फॉर सब्सक्राइबिंग माय चैनल। आज एक नई वीडियो के साथ आज एक अनबॉक्सिंग वीडियो लेके आप तक आया हूँ। जैसे मैंने टाइटल में लिखा है, बेस्ट माइक्रोफोन फॉर यूट्यूब वीडियोज़, और एग्जैक्टली ये बेस्ट माइक्रोफोन है जिसको मैं पिछले कई सालों से यूज़ कर रहा हूँ अपने इंटरव्यूज़ के अंदर और डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के अंदर। वो मेरा दूसरा माइक है। आज मैंने एक और मुझे माइक अपने प्रोजेक्ट्स में ज़रूरत थी क्योंकि पहले मेरे पास ये सिंगल माइक था। अब मैंने आज एक और ये माइक परचेज़ किया है, तो मैंने सोचा कि इसकी अनबॉक्सिंग की जाए और आप सबको अपना एक्सपीरियंस भी शेयर किया जाए कि मेरा कैसा एक्सपीरियंस रहा है इस माइक के साथ। अच्छे माइक्रोफोन्स यूज़ करने से हमारे प्रोजेक्ट्स और हमारे इंटरव्यूज़, हमारे व्लॉग्स, हमारे यूट्यूब वीडियोस, जो भी वीडियो है, जो भी ऑडियो है, अगर आप उसमें अच्छा माइक्रोफोन यूज़ करेंगे तो आप ऑटोमेटिकली एक अच्छी क्वालिटी का जो ऑडियो है वो उसमें अचीव कर सकेंगे। अभी जो आप वॉइस क्वालिटी मेरी सुन रहे हैं, ये मेरे मोबाइल फ़ोन का बिल्ट इन माइक्रोफ़ोन है। अभी जब हम आगे चल के इस माइक्रोफ़ोन की अनबॉक्सिंग करेंगे, फिर हम देखेंगे और एट द एंड रिज़ल्ट निकालेंगे इस चीज़ का कि क्या वाकई हमें एक्सटर्नल माइक्रोफ़ोन्स यूज़ करने चाहिए और हमारी वॉइस में कितना फ़र्क आता है एक्सटर्नल माइक्रोफ़ोन्स को यूज़ करने से। तो ये आप देख सकते हैं गाइस, ये बोया का M1 माइक है और बेस्ट इसको मैं इसलिए भी बोलूँगा क्योंकि इस प्राइस रेंज में एक बेस्ट क्वालिटी का माइक्रोफ़ोन मिलता है। वो कैसे? क्योंकि मैंने इस माइक्रोफ़ोन को पाकिस्तान में लाहौर से 1200 रुपीज़ में परचेज़ किया है। मैंने इसको लाहौर से निस्बत रोड मार्केट है पूरी, जहाँ पे आप कैमरा से रिलेटेड सारी एक्सेसरीज़ ख़रीद सकते हैं और आप इस माइक्रोफ़ोन को ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं और ये माइक इजीली अवेलेबल है। और मैंने पहले भी जो काफ़ी साल पहले ये माइक्रोफ़ोन परचेज़ किया था, मुझे ऑलमोस्ट इसी प्राइस में वही मिला था। और इसके अलावा मैं एक और बोया का BY-MM1 माइक्रोफ़ोन यूज़ करता हूँ। वो भी मैं अपने व्लॉग्स वगैरह में और डिफरेंट प्रोजेक्ट्स में यूज़ करता हूँ। इसका पर्पज़ ये है कि ये एक कॉलर माइक है और आप इसको अपने इंटरव्यूज़ वगैरह में यूज़ कर सकते हैं और बहुत अच्छा रिज़ल्ट अचीव कर सकते हैं। और इस कम प्राइस के अंदर आपको इस क्वालिटी का साउंड किसी भी माइक्रोफ़ोन में नहीं मिलेगा। अगर आपको अच्छा रिज़ल्ट चाहिए कम प्राइस के अंदर, तो ये आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकती है। तो आप ज़रूर इस वीडियो को कंप्लीट देखें और आप ज़रूर इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आप समझ सकें, देख सकें। और इसका जो मैं टेस्ट करूँगा बिल्ट इन माइक्रोफ़ोन का और इस माइक्रोफ़ोन का अपने मोबाइल फ़ोन के साथ ही अटैच करके, तो आप देख सकेंगे कि कितना मेजर डिफरेंस हमें मिलता है एक एक्सटर्नल माइक्रोफ़ोन को यूज़ करके। बग़ैर टाइम वेस्ट किए आगे चलते हैं और बॉक्स को ओपन करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस माइक्रोफ़ोन के अंदर एक फ़ेक कॉपी भी आती है, तो मैं आपको ये बता दूं कि आप उन फेक कॉपीज़ को अवॉइड करें। और उसको अवॉइड इसलिए करें क्योंकि उसके अंदर आपको बिल्कुल भी अच्छा जो रिज़ल्ट है वो नहीं मिलेगा। आपको बहुत बुरी साउंड क्वालिटी उसके अंदर मिलेगी और आपके सारे पैसे वेस्ट हो जाएंगे। ये ओरिजिनल बोया का स्टिकर, सबसे पहली निशानी जो आप देख सकते हैं कि ये एक ओरिजिनल माइक्रोफ़ोन है। जो फेक कॉपी होगी उसके ऊपर आपको ये स्टिकर देखने को नहीं मिलेगा। सबसे पहले ये चेक कर लें कि ये स्टिकर इसके ऊपर ज़रूर होना चाहिए। तो हम इसको ओपन करेंगे और मैं साथ साथ आपको बताता जाऊंगा कि हमें इसके अंदर क्या क्या देखने को मिलेगा। मैंने इसको ओपन किया था शॉप के अंदर एक दफ़ा ताकि मैं इसको चेक कर सकूं कि अगर इसमें कोई इशू हो तो मैं उसी टाइम उनको वापस करके रिप्लेस कर सकूं। इसलिए मैंने एक दफ़ा ओपन किया था, पर जैसे ये बंद था मैंने उसे दोबारा पैक कर दिया ताकि मैं आप सबको इसकी अनबॉक्सिंग दिखा सकूं। तो इसमें हमें ये एक पिन मिलती है जिसके साथ हम माइक्रोफ़ोन को अटैच करके मिक्सर के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं साउंड सिस्टम के साथ, ताकि आप साउंड सिस्टम के अंदर भी इसको यूज़ कर सकें। और ये एक बड़ी अच्छी चीज़ है जो उन्होंने इसके साथ दी है कि हम माइक्रोफ़ोन को यहाँ पे माइक्रोफ़ोन को अटैच करके आप इसको मिक्सर के अंदर भी लगा सकते हैं।
ताकि आप साउंड सिस्टम के थ्रू भी रिकॉर्डिंग कर सकें इस माइक के साथ। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है जो उन्होंने इसके साथ दी है। इसको हम साइड पर रख लेते हैं अभी। ये एक और सेकंड चीज़ जो मुझे बहुत अच्छी लगी है वो इसका कैरिंग केस है। और सेकंडली मैं आपको ये भी बता दूं कि जो फेक कॉपी आती है उसके कवर के ऊपर आपको बोया लिखा हुआ नहीं मिलेगा। और आप ये भी चेक कर लें कि आपका जो कैरिंग केस है उसके ऊपर बोया लिखा है या नहीं लिखा। ये इंस्ट्रक्शन मैनुअल मिल जाता है हमें, इसको हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि मैं ऑलरेडी इस माइक्रोफोन को काफ़ी सालों से यूज़ कर रहा हूँ और मुझे इसके यूज़ का पता है। तो इसको भी हम साइड पर रख देते हैं। और इसके साथ हमें वारंटी कार्ड भी देखने को मिल जाता है। अब इसके बॉक्स को साइड पे रखते हैं, इसको ओपन करते हैं। और मुझे सबसे अच्छी बात इस माइक्रोफोन की ये लगती है कि इसके अंदर बहुत लंबी लेंथ आपको मिल जाती है वायर की। आप इजीली एक अच्छे डिस्टेंस पे भी अपने कैमरा और मोबाइल फ़ोन को रख के अपने ऑडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये रहा वो माइक्रोफोन। मैंने इसके अंदर सेल को डाल लिया था, पर मैं आपको बताता हूँ कि इसके अंदर आपने सेल कैसे डालना है। आप सिंपली जिधर बोया लिखा है इसको आप ओपन करेंगे इस तरह। इसमें ये एक सिंगल सेल डलता है, ये आप देख सकते हैं। मैं आपको करीब करके दिखा दूं। आई होप आप इसको देख सकते हैं। और सिंपली आपने इस सेल को, कोई इसमें एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत नहीं है। आपने जो आपकी फ्लैट साइड है सेल की वो आपने स्प्रिंग वाली साइड पे रखना है उसको, और जिस साइड पे आपका कट है उसको आपने दूसरी साइड पे रखना है। तो ये बहुत इजी टास्क है, इसमें बिल्कुल भी किसी तरह की एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत नहीं है। ये आप इसको टाइट कर लेंगे और ये बंद हो जाएगा। ये आपका क्लिप है, किसी भी जगह पे इस क्लिप को, जहाँ पे भी आप इसको सपोर्ट देना चाहें आप इसको उसके साथ लगा सकते हैं। ये इसकी पैकिंग में था, ये मैंने लगा दिया इसके ऊपर। और आपको मैं बता देता हूँ कि ये आपने ये फ़िल्टर कैसे इसके ऊपर लगाना है। ये आपका माइक्रोफोन है, ये मैं आपको दिखा दूँ। और ये इजीली ये आपने फ़िल्टर इसके ऊपर ऐसे लगा देना है, एक ही दफ़ा लगाना है आपने। उसके बाद आपको इसे बार बार उतारने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और ये इसके साथ क्लिप है, तो सिंपली आप इस माइक्रोफोन को ऐसे रख के इसे प्रेस करेंगे तो ये इसके अंदर लॉक हो जाएगा और ये फिर कभी नहीं निकलेगा। तो चलें अब इसकी वायर को ओपन करते हैं। आप इसको इसके साथ ही रहने दें ताकि आपको कभी भी इस वायर को क्लोज़ करना पड़े तो आप इसको इस तरीके से क्लोज़ कर सकते हैं। तो ये देखें व्यूअर्स, काफ़ी लंबी लेंथ है इसकी और आपको किसी तरह का भी कोई इशू नहीं आने वाला अगर आप दूर से भी वीडियो को रिकॉर्ड करना चाहते हैं, वीडियो या ऑडियो। और गाइस बेशक ये एक लेवलियर माइक्रोफोन है, इसको लेव माइक भी बोलते हैं, लेवलियर माइक भी बोलते हैं। और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप इसको अपने व्लॉग्स में यूज़ नहीं कर सकते, आप सिर्फ इंटरव्यूज़ में इसको यूज़ कर सकते हैं। मैंने व्लॉग्स में डिफरेंट प्रोजेक्ट्स में इस माइक्रोफोन को यूज़ किया है और बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट अचीव किया है। तो आप अपने व्लॉग्स में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। बस आपने इसकी वायर को एक प्रॉपर वे में केयर के साथ उसको आप अपनी पॉकेट में फ़ोल्ड करके रख सकते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप इस पे व्लॉग्स नहीं कर सकते। दूसरी बात, अगर इसकी सेल की बात करें कि ये सेल कितनी देर चलेगा, तो मैंने अपने पिछले माइक्रोफोन में कोई ऑलमोस्ट 8 मंथ्स के बाद इस सेल को चेंज किया था और मैंने प्रॉपरली इन 8 मंथ्स के अंदर इस माइक्रोफोन को यूज़ किया था अपने प्रोजेक्ट्स के अंदर। तो 6 to 8 मंथ्स ये आपको सेल चेंज करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि आपको ये सेल बार बार चेंज करना पड़ेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। 6 से 8 महीने
आपको इस सेल को बिल्कुल भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। इस साइड पे आपको 2 ऑप्शंस देखने को मिलेंगी। ऊपर आप देखेंगे तो लिखा है कैमराज और नीचे लिखा है ऑफ/स्मार्टफोन। सो जो नीचे वाली ऑप्शन है जिसके ऊपर स्मार्टफोन लिखा है, आपने इसको स्मार्टफोन पे रखना है जब आपने इसको मोबाइल फ़ोन के ऊपर अटैच करना है, और आपने इसको कैमरास के ऊपर स्विच कर देना है जब आपने इसको DSLR वगैरह पे यूज़ करना है। अब मैं मोबाइल फ़ोन पे इसको अटैच करने लगा हूँ, तो मैं इसको स्मार्टफोन के ऊपर करूँगा। और अब आप जो साउंड क्वालिटी सुनेंगे वो बोया के M1 माइक से होगी। तो चलें सुनते हैं। सो गाइस, अब जो आप वॉइस क्वालिटी सुन रहे हैं वो बोया के M1 माइक्रोफोन से है, और मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेजर डिफरेंस देखने को मिला होगा बिल्ट इन माइक्रोफोन का और बोया के M1 माइक्रोफोन का। सो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और इस वीडियो को ज़रूर दूसरों के साथ शेयर करें, इस वीडियो को लाइक करें। आपके सब्सक्राइब करने से इस चैनल को सपोर्ट मिलेगी, और इसी तरह मैं मज़ीद वीडियोज़ लेके आप तक आता रहूँगा।